हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सब ओवर टॉप सर्विस। तो आज हमारे पास में एक हीरो की पैशन प्रो बाइक, तो इसके अंदर है जो इंजन है, जो हीरो एच एफ डिलक्स स्प्लेंडर वगैरह सभी के अंदर सेम लगता है, पैशन प्लस एनएक्सजी वगैरह आई स्मार्ट। तो इसके अंदर आज एक प्रॉब्लम है, इसके टाइमिंग चेन की आवाज़ कर रही है। तो हम इससे टाइमिंग चेन को कैसे आवाज़ कर रही मामूली, इसको कैसे बंद कर सकते हैं और कौन सी चीज़ को चेक करने से इसकी आवाज़ बंद हो जाएगी। और कभी कभी ऐसी भी प्रॉब्लम आती है कि हम टाइमिंग चेन को चेंज भी कर देते, पूरा किट चेंज कर देते। जो हीरो का आता है 480 रुपये का, वो पूरा किट भी चेंज कर दे तो भी आवाज़ इसकी बंद क्यों नहीं हो रही। यही प्रॉब्लम आज निकालने जा रहे हैं। तो करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दे और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो करते हैं वीडियो को शुरू। तो इसके आज मैं आपको सबसे पहले इसका आवाज़ सुना देता हूँ, इसकी कैसी आवाज़ आ रही है। तो कर देते हैं बाइक को स्टार्ट। किक स्टार्ट है, इसके अंदर सेल्फ बैटरी नहीं है। तो ये देख लीजिए, मैंने बाइक स्टार्ट कर दी है। अब इस बाइक के अंदर दूसरी कोई भी आवाज़ नहीं है, ओनली एक ही आवाज़ आ रही है, आपको सुनाई दे रही होगी लगभग। देखिए इसके अंदर मैं थोड़ा एक्सलेटर भी देता हूँ। अब ये आवाज़ आ रही है। अब इसको आवाज़ को क्या हुआ था पहले इसका टाइमिंग चेन किट भी एक बार चेंज किया हुआ है, पूरा क्लियरली हीरो के जेन्युइन टाइमिंग किट चेंज किया है। इसके बाद में यही आवाज़ आने लग गई। अब ये किस प्रॉब्लम वजह से आई है, इसका इतना जल्दी तो टाइमिंग चेन जाने वाला नहीं है, क्योंकि टाइमिंग चेन लगभग 30 से 40 हज़ार तक बाद में जाता है। तो इसका क्या हुआ है, लगभग ये बाइक 2 हजार तक लगभग चली है और इसके बाद में जस्ट आवाज़ आने लगी। तो आज मेरे पास में आई है, तो मैंने इसका चेक, तो हो सकता है मैं आपकी भी एक हेल्प कर सकता हूँ, वीडियो बना के दिखा सकता हूँ। तो कोई भी आपको क्या है, कस्टमर को ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो वो भी सही कर सकता है। तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, मैं कौन सी चीज़ को चेक करने लिए चाहिए, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस जो हीरो की बाइक है, इस बाइक के अंदर कभी भी ऐसी टाइमिंग की आवाज़ आ गई, जैसे कि हमने टाइमिंग चेंज किया, इसके बाद भी आवाज़ आ गई, तो हमारे को फिर से टाइमिंग चेन को नहीं खोलना है। बाइक प्रॉपर स्टार्ट है तो टाइमिंग चेन को ना खोलें, इससे बजाय हम क्या खोलते हैं, इसका जो नीचे ये 14 नंबर का बोल्ट आता है यहाँ पे, इसके अंदर एक पुश रोड होती है, इसी को खोल के हम चेक कर लेते थे, क्योंकि यही चीज़ है जो टाइमिंग चेन को टाइट रखेगी। तो ये टाइट किस लिए रखती है, क्योंकि अब अगर हमारी बाइक के अंदर ऑयल क्लियर पूरा है, तो ये क्या है, इसके नीचे एक छोटी सी बॉल आएगी। वो बॉल क्या है, ऑयल को प्रेशर बना के दबाए रखेगी। इसकी वजह से क्या होगा, जो हमारा टाइमिंग चेन है उसको वो टाइट रखेगा। तो इसको आप, मैं दिखा देता हूँ इसको कैसे खोलते हैं और किस प्रकार से इसको चेक करते हैं। तो इसको आप बिना नीचे कोई रखे भी खोल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा ऑयल नहीं निकलने वाला है, थोड़ा बहुत ऑयल आएगा। और इसके अंदर है जो उस रोड, उसको हम निकाल देते बाहर। तो हमने निकाल दिया। यही वो चीज़ है जो कि हमारे जो टाइमिंग चेन आती है उसको दबा के में काम करती है। तो इसके अंदर क्या चीज़ ख़राब हो जाती है तो ऐसी प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले तो इसके ऊपर जो डॉट रबड़ आता है इसको चेक कर ले। ये अगर ख़राब होगा तो भी हमारी टाइमिंग चेन आवाज़ करेगी। अगर बाइक के अंदर ऑयल भी नहीं होगा, जो 100 ml ऑयल होगा, तो भी टाइमिंग चेन आवाज़ करेगी, क्योंकि इसके अंदर नीचे ऑयल का दबाव होगा नहीं। इसी वजह से ये क्या अंदर चला जाएगा और टाइमिंग चेन आवाज़ करेगी। तो अब इसको हम दिखा देते चेक कैसे करें। और कोई कोई मैकेनिक ने मैंने भी देखा है, जो ये इसके अंदर स्प्रिंग आती है, इसकी जगह जुगाड़ करके जो हेवी वाली स्प्रिंग आती है ब्रेक रोड की, वो स्प्रिंग जुगाड़ करके लगाता है। तो उस स्प्रिंग के लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ ओरिजिनल लगा दो तो भी चलेगा। तो अब इसको चेक कैसे करते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये वाली चीज़ है जो यहाँ पे बॉल दिखती है, इस जगह पे आप पेट्रोल हो या आपके पास में डीजल हो, एक कोई भी चीज़ को यहाँ पे डालें। अगर इसके अंदर हम जितना भरेंगे उतना ही रहेगा तो ये सही है। अगर ये खाली हो जाता है तो ये ख़राब है। तो आपको मैं सामने ये दिखा देता हूँ। और जो मेरे पास में नई वाली है उसको भी आपको मैं दिखाऊंगा वो कैसे वर्क करती है और ये कैसे करती हैं। तो वही अब देख लीजिए, इस दोनों के अंदर मैंने पेट्रोल भर दिया है और एक के अंदर जो ये देख लीजिए जो रबर लगी हुई है ये वाली पुरानी है, और जो बिना रबर की है ये नई वाली है। तो अब इस दोनों के अंदर आप देख लीजिए, मैंने जितना पेट्रोल भरा है उतना है ही नहीं। ये जो नई वाली है इसके अंदर पेट्रोल पूरा है और इसके अंदर देख लीजिए आप आधा हो गई है। ये ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, थोड़ी कम ख़राब है, इसलिए ये थोड़ा धीरे जा रही है। अगर ज़्यादा ख़राब होगी तो हम जैसे ही पेट्रोल इसके अंदर रखेंगे जैसे अंदर चला जाएगा, जैसे हम उल्टी रख के रखते हैं ना, उसी जैसे। और जो हमने नई ली है उसके अंदर मैंने जितना पेट्रोल भरा है उतना अभी तक है। तो यही प्रॉब्लम आती है। आप इसको घर पे भी खोल के चेक कर सकते हैं और चेक करके
जो बाज़ार में ये लगभग मिल जाएगी 100 या 110 के अंदर मिल जाएगी। तो इसको ला के चेंज कर दें, और नहीं तो आप कहाँ पे भी मिस्त्री के पास में जाके चेंज करवा लें, तो आपका टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम दूर जाएगी। तो अब मेरे पास में ये वाले नहीं है, तो मैं इसका क्या है, ये रबर इसका निकाल के यहाँ पे इसके लगा देता हूँ, और फिर आपको सामने ही बाइक को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई नहीं। दूसरा, इसका मैंने अभी तक कोई भी एक नट बोल्ट भी नहीं खोला है, और कोई खोलने की भी ज़रूरत नहीं है। तो जब से मैं इसका क्या लगा देता हूँ और फिर आपके सामने स्टार्ट करके बताता हूँ। तो जब क्लियरली वो पूरा फिटिंग कर दिया हमने, अब हम आपको सामने ही बाइक को स्टार्ट करके दिखा देते हैं। स्विच करते हैं ऑन, और तो ये देख लीजिए आपके सामने ही बाइक स्टार्ट हो गई है। अब मैंने ओनली ये पाइप जो बांसुरी इसको चेंज किया है बस रोड, और दूसरा कोई काम नहीं है। अब आपके सामने ही अब ये हो गई इसकी आवाज़। अगर आपको आवाज़ कैसी लगी मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये काम कैसा हुआ, ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो करते हैं वीडियो को एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।